हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल फार्मिंग इंडिया में। तो दोस्तों, आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि लेयर बर्ड्स में वैक्सीन कैसे किया जाता है, किस तरीके से आप वैक्सीन कर सकते हैं। और ये जो वैक्सीन है ये फाउल पॉक्स का वैक्सीनेशन है, जो कि 70 दिन के लगभग इसको किया जाता है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, और जो लोग नए आए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें, सब्सक्राइब के बटन को, और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लें, जिससे हमारे आने वाले जो भी नए वीडियोस होंगे वो आप तक पहुंचते रहेंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें।